अच्छा स्वामी, देखिए चूँकि सर्दियाँ अब अच्छे से पड़ रही हैं तो इस सर्दी में ज़ुकाम हो जाना, सर्दी लग जाना, ये सब बहुत आम है। लेकिन स्वामी जी, हेल्थ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि मामूली सा नज़र आने वाला सर्दी, ज़ुकाम, बुखार थायराइड के डिस्टर्ब हो जाने का लक्षण भी हो सकता है। अब ऐसे में स्वामी जी, पहचान कैसे की जाए कि ये सर्दी वाली सर्दी खांसी ज़ुकाम है या थायराइड वाली सर्दी खांसी ज़ुकाम हो गई है, ताकि शुरुआत में पहचान करके इसका सफाया कर लिया जाए। हाँ, जिनको थायराइड की प्रॉब्लम होती है ना, उनको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है। अब जैसे हमको ठंड ही नहीं लगती, ऐसे नंगे घूम रहे हैं, क्योंकि हमारा थायराइड, पैराथायराइड, पिट्यूटरी ग्लैंड, मास्टर ग्लैंड वो एकदम ठीक है, तो वो सर्दी गर्मी के अनुसार बॉडी को एडजस्ट कर लेता है। जिनका थायराइड होता है उनको थोड़ी ठंड भी ज़्यादा लगती है, थोड़ी गर्मी भी ज़्यादा लगती है। खाली सर्दी गर्मी नहीं, उनको बात भी बहुत ज़्यादा जल्दी चुभ जाती है। कुछ बोल दो तो एकदम वो ढहसे जाते हैं, सहन शक्ति भी कमज़ोर हो जाती है। इसलिए ये जो हमारे हार्मोन्स हैं, थायराइड, पैराथायराइड और पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाले, इससे हमारे सर्दी गर्मी को और बाकी प्रतिकूलताओं को सहने की शक्ति और प्रतिकूल परिस्थितियों को सहने की शक्ति भी, इनका गहरा संबंध है। तो जो कर सके वो तो ऐसे कर लेना, करके दिखाओ। कोशिश तो कर रहे हैं। बहुत दिन हुए स्वामी जी तो ये आसन किए हुए, योग गरुड़ आसन, चोटी घूमते हुए। हाँ, सब करवा देते हम बीच बीच में। पवन मुक्तासन और मंडूकासन तो जो रोज जरूरी है। स्वामी जी, बीच में वो चीज़ रह गई कि ये फ़र्क कैसे किया जाए कि थायराइड की वजह से सर्दी ज़ुकाम हुआ है या मौसम की वजह से सर्दी ज़ुकाम हुआ है, इसको पहचानने का कोई तरीका है क्या? तो इसमें मैंने कहा ना, थोड़ी सी सर्दी भी जब ज़्यादा लगे, थोड़ी सी गर्मी भी ज़्यादा लगे, थोड़ी सी बात भी जब चुभने लगे, तो समझ लेना आपका थायराइड, पैराथायराइड, पिट्यूटरी ग्लैंड तीनों का कोरिलेशन है। T3, T4 थायराइड, पैराथायराइड के, और TSH वो पिट्यूटरी से निकलने वाले थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। तो ये इसकी गड़बड़ी की निशानी है। तो थोड़ी सर्दी ज़्यादा लगे, थोड़ी गर्मी ज़्यादा लगे, थोड़ा भी कुछ कहाँ सुनी हो जाए और आप विचलित हो जाएं, तो समझ लो मशीन से टेस्ट कराने की जरूरत नहीं, थायराइड है। और यहाँ से दबाने से भी पता लग जाता है हाथ पैर में। तो प्रारंभिक अवस्था में ही पता लग जाएगा बिना टेस्टिंग के। तो थायराइड वालों को भी, और जिनकी वात और कफ की प्रकृति होती है उनको भी ज़्यादा सर्दी लगती है। तो जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है उनको भी, जिनका थायराइड जो है, जिनको अभी प्रारंभिक अवस्था में इनिशियल लेवल में थायराइड की प्रॉब्लम होनी शुरू हुई है उनको भी, और जिनकी वात कफ की प्रकृति है उनको भी ज़्यादा सर्दी लगती है। तो क्या करें? एक तो कपालभाति उज्जाई करें, कपालभाति करते करते हाथ में और पैर में पॉइंट दबा लें जी। तो फिर प्रॉब्लम खत्म। अच्छा, थायराइड स्वामी की जी, प्रॉब्लम 100% बैलेंस। आपके भीतर सब रोगों का समाधान है। थायराइड से लेकर के मोटापा, बीपी, शुगर, लीवर, किडनी कैंसर तक सब बीमारियों का समाधान आपके भीतर है। यू हैव अल्टीमेट अनलिमिटेड कैपेसिटी, अनलिमिटेड मेडिसिनल पावर इन योर सेल्फ। जी मेरी बहन मीनाक्षी जी।